नमस्कार, आपका स्वागत है देश परदेश संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे ब्रह्मोस मिसाइल के मिसफायर से संबंधित एक इंटरव्यू जो कि एक भारतीय अखबार में पिछले दिनों प्रकाशित हुआ था, उसको लेकर पाकिस्तान इतना ज़्यादा शोर मचाने में क्यों लगा हुआ है। ब्रह्मोस मिसाइल प्रकरण पर पाकिस्तान एक बार फिर बिफरा पड़ा है। भड़का हुआ पाकिस्तान भारत पे सवाल पर सवाल दागे जा रहा है। पाकिस्तान की नाराज़गी इस बार एक मीडिया रिपोर्ट से है। इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि मार्च 2022 में पाकिस्तान में जो एक भारतीय मिसाइल गलती से जा गिरी थी, उस घटना को अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA ने चिंता का विषय नहीं बताया है। इंडियन एक्सप्रेस के 14 नवंबर के अंक में IAEA के महानिदेशक राफेल मारियानो ग्रोसी का इंटरव्यू प्रकाशित हुआ है। इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के महानिदेशक ने कहा है कि पाकिस्तान में जा गिरी ब्रह्मोस मिसाइल का मामला किसी चिंता का वजह नहीं है। इंडियन एक्सप्रेस को IAEA के महानिदेशक ग्रोसी ने बताया कि इस घटना को किसी जोखिम के रूप में नहीं देखा गया और इस मामले पर भारत सरकार से कोई विचार विमर्श नहीं किया गया। मीडिया में IAEA के संदर्भ को बताते हुए प्रकाशित रिपोर्ट पर पाकिस्तान को मौका जरूर नज़र आ रहा है भारत के खिलाफ अपनी प्रतिक्रिया देने के लिए। पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की ओर से बुधवार 16 नवंबर को जारी एक रिपोर्ट में कहा गया है कि ये रिपोर्ट भारत सरकार की तरफ से प्रायोजित मीडिया की ओर से परमाणु मुद्दे पर भारत को गैर जिम्मेदार व्यवहार से बचाने की कोशिश है। पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने बयान दिया है कि रिपोर्ट के जो उपलब्ध ट्रांसक्रिप्ट से ये पता चलता है कि जब IAEA के महानिदेशक से ये पूछा गया कि क्या उन्होंने इस घटना पर भारत सरकार से कोई सूचना मांगी है, तो उन्होंने ना कह दिया, जबकि उन्हें ये कहना चाहिए था कि इस मामले में IAEA के पास कोई अधिकार नहीं है। IAEA के महानिदेशक के बयान का जानबूझकर गलत अर्थ नहीं निकाला जा सकता है और न ही उस घटना का महत्व कम करने की कोशिश की जानी चाहिए, क्योंकि परमाणु सक्षम ब्रह्मोस मिसाइल को छोड़ने का क्षेत्रीय और वैश्विक सुरक्षा पर गंभीर प्रभाव पड़ता है, ऐसा पाकिस्तान का कहना है। पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस का यह भी कहना है कि ब्रह्मोस मिसाइल वाली घटना के बाद परमाणु संपन्न देश भारत पर कई सवाल उठते हैं। इन सवालों में एक सवाल ये भी है कि क्या वास्तव में ऐसा गलती से हुआ था। पाकिस्तानी बयान में आगे कहा गया है कि भारत को इसके पीछे के इरादों, मिसाइल सिस्टम, परमाणु कमांड और कंट्रोल प्रोटोकॉल आदि बातों का भी जवाब देना चाहिए था। पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस ने आखिरी में अपने बयान में कहा कि कई सवाल अब भी अनुत्तरित हैं और ये अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए चिंता का विषय बने हुए हैं। गौर हो कि 9 मार्च 2022 को पाकिस्तान के खानेवाल ज़िले के मियाँ चन्नू कस्बे में यह भारतीय मिसाइल जा गिरी थी।
पाकिस्तानी सेना के ISPR के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिकार ने 10 मार्च को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि मियां चन्नू में जो तेज़ गति से उड़ती हुई चीज़ गिरी वह शायद एक भारतीय मिसाइल थी। 11 मार्च को रक्षा मंत्रालय ने अपने बयान में स्वीकारा था कि नियमित रखरखाव के दौरान तकनीकी खराबी के कारण मिसाइल गलती से फायर हो गई थी। 12 मार्च को पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस ने कहा था कि वो भारत की ओर से दी गई साधारण सफाई से संतुष्ट नहीं है। पाकिस्तान ने इस घटना की संयुक्त जांच की मांग की, जिसे भारत ने ठुकरा दिया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बाद में संसद में इस अप्रत्याशित घटना पर खेद भी जता दिया था। मालूम हो कि एक उच्च स्तरीय जांच के बाद अगस्त 2022 में 3 वायुसेना अधिकारियों को, जिनमें यूनिट के कमांडिंग ऑफिसर भी शामिल हैं, सेना से निकाल दिया गया है। बता दें कि फौजी हादसे हो जाना कोई अनहोनी घटना नहीं है। दुनिया भर में ये होते ही रहते हैं। ताज़ा उदाहरण पोलैंड का ही ले लें, जहां यूक्रेन से चलाई गई मिसाइल ने 2 पोलैंड के नागरिकों की जान ले ली। भारतीय मीडिया की जरा सी भी जानकारी रखने वाले किसी भी व्यक्ति को इंडियन एक्सप्रेस की छवि का अंदाज़ा होगा। किसी सरकारी विभाग के इशारे पर वो कोई प्रायोजित रिपोर्ट प्रकाशित कर देगा, ऐसा संभव नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स पर ये हाय तौबा पाकिस्तान जानबूझकर भारत के खिलाफ मचा रहा है। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, इसे साझा कीजिए, लाइक भी कर दीजिए और साथ ही सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।